इतनी सर्दी के दिन जब शम्मा को भी हल्की हल्की ठंड लगने लगी थी, अब्बा जान छत से चारपाई उतारकर अब आहिस्ता आहिस्ता कमरे की सीमत में आता चला जा रहा था। अम्मा सर बांधे सरे शाम ही कोठड़ी में घुस जाया करती थी। कहती थी, बूढ़ों के लिए सर्दी अच्छी नहीं होती, मौत का पैगाम बनकर रगों में उतरती है ये सर्दी और सर्द हवाएं। मगर शम्मा को ये सर्दी बड़ी नई नवेली सी लगती थी। इसकी काली काली आंखों में हर वक्त स्याह काजल भरा रहता और सुर्ख लब मुस्कुराते हुए पाए जाते। शम्मी क्यों हंस रही है? भाई शफीक पूछता। ऐसे ही बस कलाइयों में भर भर के चढ़ाई सुर्ख चूड़ियाँ और शोर करने लग जाती। और भाई शफीक जो पहले ही बहुत शफीक था, ऊपर से नाम भी अब्बा ने चुन कर रखा था। ऐसे ही हंसी आ जाती है, मैं क्या करूं भाई, वो और हंस कर कहती। पास बैठी अम्मा बोल उठती, यही तो उम्र है हंसने बोलने की, बाकी तो सारी उम्र जिंदगी गले में किसी फंदे की तरह फंसी रहती है। कभी मुझे भी बड़ा हासा आया करता था, ऐसे हंस हंस के मुंह लालो लाल कर लेना। मैंने और मेरी माँ ने रोकना भी ना, तो मैं क्यों रोकूंगी शफीक के अब्बा, तुम तो शुरू ही से ऐसे चुप चुप रहते हो, हर वक्त सो किसी कैफियत। अम्मा को हमेशा पिछला वक्त याद आता रहता था, अपने पुराने वक्त, पुरानी दीवारों और अपनी माँओं की गोद में तो हर कोई घुसना चाहता है, मगर ना कभी मापे लौटे और ना वो वक्त। पेड़े बना बना कर तवे पर रोटियां पकाती शम्मी अपने ख्यालों में गुम थी। जमशेद अली तो इतना हंसता है कि मुझे चुप करवाना पड़ता है, और इसे ये हंसना जचता भी तो है, नज़र ना लग जाए मेरी। इसकी आंखों में अपने महबूब का सरापा सज गया था। शम्मी के अब्बा, एक बार जब मेरी माँ ने तुमसे कहा था, अमीर अली तुम हंसते क्यों नहीं हो, तुमने फिर भी कोई जवाब ना दिया था, बस कच्ची दीवार से लग कर खड़े रहे थे। और मैंने क्या हंसना था, एक तो गरीबी और दूसरा बचपन में मेरे सामने मेरा अब्बा गुजर गया। इसकी अकड़ती सांसें आज तक मेरी नींदें उड़ा देती हैं। अब तो अपना भी चल चलाओ का वक्त है, दाढ़ी सफ़ेद सर सफ़ेद, मेरे हाथ देखो कितनी सारी झुर्रियाँ हैं। मैंने भी जल्दी ही अब्बा के पास चले जाना है। नेक वक्त अब्बा ने हमेशा की तरह उदासी से भरा जवाब दिया था। पता नहीं अब्बा किस मट्टी से बना था, इतना साबिर और खामोश। मिल जाता तो खा लिया, वरना कभी इसे शोर शराबा करते नहीं सुना था। अल्लाह तुम्हें सलामत रखे अमीर अली, और मेरी शम्मी और शफीक की सारी खुशियाँ देखूं। अम्मा दुआ देने लगी थी। सब ही के बाप चले जाते हैं, दर्द तो होता है, मगर ये दर्द कर कुछ नहीं सकता। शम्मी सारे जहां से बेखबर जल्दी जल्दी रोटियां पका रही थी। जमशेद, तुम्हें पता है तुम मेरा जहान, सारा जहान हो, चांद सितारे सूरज, ये दुनिया मेरा सवेरा और अंधेरा तुम हो। तुम नजर ना आओ तो मेरी क्या सुबह क्या शाम। बाग की ज़मीन अभी ताज़े पानी से सैराब हुई नमी थी, इतनी नहीं कि पैर धंस जाएं, अभी पाँव धरने के लायक जगह थी। शम्मी की आंखें प्यार की कंदीलों से रोशन थी। तुझे पता है मुझे हंसी भी बहुत आने लगी है, और मुझे कल मेरी माँ ने चप्पल खींच मारी। जमशेद, अब तेरे दांत बाहर निकले तो दोबारा अंदर नहीं जाएंगे, ज़मीन पर गिरे हुओं को गिन लेना। जमशेद अभी मुस्कुरा उठा था। पता है शम्मी, मुझे चाहे सारा जहां छोड़ जाए, मैं अपना जहां तुमसे आबाद करूंगा, ये मेरा तुमसे वादा है। कभी छोड़ के जाएं तो मर्द का बच्चा ना कहना। एक मर्द की ज़बान है, ये कट सकती है मगर फिर नहीं सकती। जमशेद ने इसके सर पर हाथ धर दिया, और इसकी मोहब्बत का इजहार यही था, इससे आगे कभी नहीं बढ़ा था। महबूब तो बदनाम कर जाते हैं, राहों में छोड़ कर चले जाते हैं। कैसी चाहत, कौन सा प्यार, ये तो आसमान से उतरा हुआ महबूब था, जिससे कभी शम्मी को डर भी ना लगा था। वो बिला झिझक वक्त निकाल कर इसकी कही हुई जगह पर आ जाया करती थी। बेवफा बहुत हैं, मगर अभी वफादारों से दुनिया खाली नहीं हुई। कितने जमशेद, कितने सच्चे रांझे अभी बाकी हैं। अच्छा अब मैं चलूं, जवानी खूबसूरत होती है, मोहब्बत इसे चमकता चांद बना देती है। वो दूर तक इसे जाता देखे गया,
शम्मा पुत्र कहाँ चली गई थी? सुबह से ना हांडी ना रोटी, सुबह झाड़ू देकर निकली, अब शक्ल दिखा रही है। अम्मा तुम्हें तो पता है मुझे बाग कितना अच्छा लगता है। वहाँ इतने सारे दरख्त फूल पौधे हैं। रखी के तो मामे का बाग है, कभी इसके साथ मैं भी चक्कर लगा लेती हूँ। मेरी कौन सी कोई बहन है जो मैं दिल की 4 बातें इससे कर लूँ। वो नाराज़ सी होकर बोली थी, शम्मी मैं भी तो तेरी सहेली ही हूँ, माँओं से बढ़कर तो कोई सहेली नहीं होती कभी। ना मुझे नहीं करनी तुमसे बात। वो जल्दी से उठकर आटा गूंदने बैठ गई। घर इतना बड़ा और पुरसकून था, लगता सारी बहारें यहीं से ज़माने में तकसीम होती होंगी। टाली के दरख्त तले इसका मोटे रस्से से बना झूला भी था, जिस पर झूल झूल कर वो बड़ी हुई थी। अब वहीं बैठ के जमशेद के सपने देखा करती। मैं शादी करूँगी तो सिर्फ जमशेद से, और कोई मेरे लिए नहीं बना, ना मैं किसी के लिए बनी हूँ। आसमान पर इसकी उम्मीदों की तरह अनगिनत सितारे थे, इतने करीब कि इसे झुके हुए लग रहे थे। धीरे धीरे आंखें ख्वाबों समेत बंद हुईं। बहारों के दामन में तो हमेशा खिज़ां छुप कर बैठती है, अचानक सामने आए तो यकीन भी नहीं आता। नहर अपने जोबन पर बह रही थी। मटियाला पानी जैसे ओक में भरो तो मट्टी पकड़ में नहीं आती, इतने सारे कमल के फूल दूर पार से बहकर चौड़ी नहर के किनारे आन लगे थे। शम्मी इन सारे अरूगों, सारे सहन में देगों का शोर मचा हुआ था। कान पड़ी आवाज़ सुनाई ना देती थी। अरमान निकले जा रहे थे, जहेज का सामान उठाया जा रहा था। औरतें शादी वाले गीत गा रही थीं, हर तरफ आने वाले का इस्तकबाल था। अम्मा ने इस हजूम को चीर कर सेहरा उठाया। मैदान चांद सूरज का मैल है तुम्हारा, और इसका शकील तो इसके पैर जैसा भी नहीं। रब सलामत रखे तुझे जो तूने ये राज अपने अंदर छुपा कर रखा। मैदान मोहब्बत कभी सच्ची नहीं होती। आसमान वाले के पास है सच्ची मोहब्बत, वो इसे यहाँ नहीं उतारेगा कभी। ये दुनिया काबिल नहीं है इसके, सारे गर्ज के रखते हैं यहाँ। भाई मुझे माफ़ कर देना जो मैंने तुझे कभी कुछ कहा हो। दिल से दुआ दे मुझे, दुखी दिलों की सुनी जाती है। मैदा झुके सर के साथ इसके हाथ चूम रही थी। तेरा क्या कसूर? कसूर तो मेरा है। तू दुआ करना रब मुझे भी माफ़ करे, आमीन। कल मुझे लेने तूने आना है। भाई समझा दिया है मैंने अम्मा को, वो अब तेरे पैर ना धोए तो मुझे कहना। देख शहजादा कितना सोहना। मेरा शीशम के गहने दरख्त के नीचे चारपाई पर बैठे ठंडे पानी का गिलास लबों से लगाए इसने सुना, मगर कहा कुछ नहीं। ये कैसी वफा निभाई थी इसके महबूब ने। शम्मी तूने मुझे दिल से माफ़ किया नहीं किया ना? अभी पाँव पकड़ लूँ तेरे, फिर तो तू भूल जाओगी सब। जब मुरादां ठुकरा गईं तब मेरा ख्याल आया, मैं नज़र आई इसे। हमदर्द शुक्र है मेरे हमदर्द, मेरी मुसाफत ख़त्म हुई। तुम्हें लौटा दिया गया, मुझे ठुकराने वाले को ठुकरा दिया। पर मैं जान गई कि रूए ज़मीन पर सच्चा हमदर्द कोई नहीं।